मी जेव्हा किंवा माझ्यावर जेव्हा भारतीय जनता पार्टीच्या माध्यमातून खोटे आरोप लावून खोट्या केसेस करून मला जेव्हा तुरुंगात टाकण्यात आलं होतं सुद्धा विधान परिषदेची निवडणूक आली होती आणि त्या निवडणुकीमध्ये मी परवानगी मागितली होती कोर्टाला की मला विधान परिषदेच्या निवडणुकीमध्ये मतदान करण्याची परवानगी द्यावी मी खालच्या कोर्टातही गेलो होतो खालच्या कोर्टाने परवानगी नाकारली नंतर हायकोर्टात गेलो हायकोर्टाने सुद्धा मला परवानगी नाकारली आणि त्याच्यामुळे मी मतदान करू शकलो शकलो नव्हतो पण आश्चर्याची गोष्ट अशी आहे की जे गणपत गायकवाड जे तलोजा जेलमध्ये आमदार साहेब भारतीय जनता पार्टीनी मला वाटतं दबाब टाकून ज्या पद्धतीनं लोअर कोर्टाच्या माध्यमातून हा, हा निकाल त्या निमित्तानं लोअर कोर्टात दिलेला आहे म्हणजे आमच्यासाठी अनिल देशवांसाठी अलग न्याय आणि गणपत गायकवाडसाठी अलग न्याय अशा पद्धतीनं आज गणपत गायकवाडना जे खालच्या कोर्टाने परवानगी दिली आहे आम्मी जब मांगली पर कशा पद्धति भारतीय जनता पार्टी सत्ते दुरुपयोग करते है सिद्ध होते तो। हिंदी में आपसे जानना चाहेंगे कि आपके वक्त एक अलग न्याय दिखाई दे रहा है अभी एक न्याय अलग दिख रहा है जहाँ पर आपको न्याय में तो यहां पर इलेक्शन करने नहीं दिया गया था और गणपत के ने कहना है देखिए मुझे जब भारतीय जनता पार्टी ने फर्जी आरोप के तहत मेरे ऊपर ईडी और सीबीआई की कार्रवाई की थी मुझे आर्थर रोड जेल में डाला गया था उस टाइम भी विधान परिषद का चुनाव आया था मैंने उस वक्त कोर्ट से परमिशन मांगी थी कि मुझे आमदार होने के नाते विधायक होने के नाते मेरा हक बनता है कि मुझे हुटिंग करने की परवानगी देना चाहिए लेकिन मेरी अर्जी उस टाइम लोअर कोर्ट ने भी ना, नकार दी और उसी प्रकार हाई कोर्ट ने भी मेरी अर्जी नकार दी थी और उस चुनाव में मैं मतदान नहीं कर पाया था लेकिन आज आज जो विधान परिषद का जो चुनाव हो रहा है उसमें भारतीय जनता पार्टी के जो आमदार है गायकवाड़ साहब वो तलोजा जेल में है और उन्होंने परमिशन मांगी थी तो आज उनको कोर्ट ने परमिशन दिया मुझे एक समझता नहीं कि एक विधायक को कोर्ट एक न्याय देती है दूसरे विधायक को कोर्ट अलग न्याय देती है मुझे समझता नहीं कि किस प्रकार की किस प्रकार का न्याय उनको दिया गया है उनको एक्चुअली में गणपत गायकवाड़ को परमिशन नहीं देना चाहिए था इसमें साफ दिखता है कि भारतीय जनता पार्टी सत्ता का किस प्रकार से दुरुपयोग करती है ये खुलेआम से दिखता है